السلام علیکم ناظرین میں ڈاکٹر عبد الصمد آپ کو ہیلتھ ویلتھ اینڈ ہیپنس پروگرام میں خوش آمدید کہتا ہوں امید ہے کہ آپ فریش تر و تازہ پرسکون ہوں گے ریلیکس ہوں گے اور اپنے آپ کو ایک اشرف المخلوقات کے روپ میں سمجھتے ہوئے اپنی زندگی کو زبردست اور طاقتور اور خود اعتمادی سے بڑے اعتماد سے زندگی گزار رہے ہوں گے آج کا جو موضوع ہے بہترین ہے اور جو اتنے سوالات آتے ہیں ہمیں اتنے کالز آتے ہیں سمدا کیا ہے کس طرح تو سمدا کے بارے میں ہے اور ایڈوانس لیولز کے بارے میں ہے سمدا کے سب سے پہلے میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ سمدا لیول ون جو ہے یہ کچھ معمولی بیماریوں کا درد وغیرہ اس طرح کی اس کو پین کو کیور کرتے ہیں اور کبھی اس سے کرونک ڈیزیز بھی کبھی کبھی ٹھیک ہو جاتی ہیں کچھ لوگوں کا ماشاءاللہ ہوتے ہیں تجربات ہیں جو لاعلاج بیماریاں ہیں اللہ نے کیور کیے ٹھیک کیے ہیں اور اسی طرح لیول ٹو ہے لیول ٹو میں ہم سیکھتے ہیں کہ جو نفسیاتی بیماریاں ہیں نفسیاتی الجھن سٹرس ٹینشن جیسے چھوٹی موٹی سائیکولوجیکل ڈیزیز اس کا علاج ہوتے ہیں اور اسی کبھی کرونک ڈیزیز جیسا کرونک ڈپریشن ہے یہ بھی تجربات ہے اسٹوڈنٹس کی ہمارے کہ اللہ نے کیور کی ایسی بھی تو اس سے تیسرا لیول ہم بہترین لیول ہے جو کہ یہ لیول جو ہے یہ لیول تھرڈ لیول بہترین لیول ہے جو کہ منفی اثرات نگیٹیو خیالات ہے کسی کی نگیٹیوٹی ہے یہ ختم کرتے ہیں جس طرح نظری بد جادو یہ چیزیں اس کو کیور کرتا ہے کلیئر کرتا ہے کلین کرتے ہیں اور ساتھ ہی یہ ہمارے ارگرد پازیٹیو انرجی پازیٹیو طاقتیں آتے ہیں اور پازیٹیو طاقتیں ہمارے ارگرد جب ہوتی ہے تو یہ اثر کرتا ہے ہمارے انوائرمنٹ پہ ایک کال ہولڈ پہ ہیں آتے ہیں پھر اس پہ بات کرتے ہیں السلام علیکم السلام علیکم جی کون بات کر رہی ہیں کہاں سے بالکل ٹھیک الحمد للہ قول نواز کیا کہنا چاہتی ہیں آج کے پروگرام میں سر میں آپ کے پروگرام کے بارے میں بہت کہنا چاہتی ہوں لیکن پہلے میں اپنا آپ کو ایکسپیرینس بتانا چاہتی ہوں کہ الحمد للہ میں نے تو ابھی فی الحال صرف 1-4 لیول سمدا کے کیے ہیں ماشاء اللہ بہت اچھا اٹ از ویری آسم اٹ از دا ریموول آف آل نیگیٹو ایٹیٹیوڈ نیگیٹو افیکٹس اینڈ نیگیٹیوٹی بہت زیادہ پازیٹیوٹی آئی ہے اور میں سر آپ کو یہ بات کہنا چاہتی تھی کہ بہت سارے لوگ نا آپ کو بھی بتاتے ہیں کہ یہ ہو گیا وہ ہو گیا واقعی بالکل درست ہے لیکن میں کہتی ہوں کہ بہت زیادہ پازیٹیو بات مجھے اس میں لگتی ہے نا کہ یہ لیولز کرنے سے اور بے شک آگے کے ایڈوانس لیولز ہیں وہ تو بہت ہی آسم ہوں گے کہ جو باتیں ہمارے ریلیجن میں فارورڈ ہیں اور ہمارا ریلیجن کہتا ہے کہ نیگیٹیوٹی آپ ریموو کریں پازیٹیوٹی کریٹ کریں اپنے ایٹیٹیوڈ اچھے رکھیں اخلاق اچھے رکھیں ماشاء اللہ اور میں نے اپنی چیز اتنی فیل کی ہے پتا کہ میری ٹیچر مجھے کچھ کہتی تھی کہ یو آر اے بٹ پراؤڈ پرسن مجھے ایسا لگتا تھا ایون کہ میں ایک مرتبہ اپنی آئی چیک اپ کے لیے اپنے ڈاکٹر کے پاس گئی تو انہوں نے بھی مجھے یہ بات کی صحیح صحیح جس طرح آپ نے لیکچر میں کہا کہ سم ٹائمز ایسے ہوتے ہیں ہم لوگ کے ایٹیٹیوڈ کہ ہم لوگ اپنے کے سوا کسی کو کچھ سمجھتے نہیں ہیں اور بے شک ہماری بھی غلطی ہو ہم جو ہے وہ کسی سے معافی نہیں مانتے تو سر میں آپ کو ایک بات بتاؤں میری کزن سے بہت پہلے نا لڑائی ہو چکی تھی اور وہ تقریباً 1 سال ہو چکا ہے اور میں نے آپ کے اس لیول کے بعد حالانکہ میری غلطی تھی میری کزن نے مجھ سے اتنی مرتبہ وہ مجھ سے ملی انہوں نے مجھ سے سلام کیا لیکن میں نے انہیں ہمیشہ کول شولڈر دکھایا میں ایون انہیں دیکھنا پسند نہیں کرتی تھی صرف ایک بات سے میری ہی غلطی تھی لیکن اس کے بعد نا میں نے انہیں شب برات والے دن ان سے معافی مانگ لی اور اللہ تعالیٰ آپ اس کی جزائے خیر عطا فرمائے بہت اچھے باتیں کمل بہت اچھی باتیں اچھا آپ جو ہے نا اویس صاحب کے جو ہمارا گریٹ نعت خوان ہے ان کے فین ہیں نا زیادہ میں نے پہچان لی آپ کو صحیح صحیح ماشاء اللہ بہت اچھے آپ کی بہت پازیٹیو کمنٹس ہم دیکھتے ہیں پازیٹیوٹی آپ کی جو ہمارے بارے میں آپ کی خیالات ہے اچھے ہیں ہم دیکھتے ہیں فیس بک پہ بھی ہر جگہ بہت شکریہ آپ کا اور یہ بہت اچھی بات ہے کہ آج اللہ نے آپ کو ایک نئے ایک بہترین سے
जिंदगी की तरफ आपको और खुशियां दी है, ये बहुत बड़ी बात होती है। जी थैंक यू सर। सर और मैं एक और बात भी कहना चाहती हूँ आपको। जी जी सर, ये जिस तरह आपने भी ये बात की ओएस अदाकारी के हवाले से, तो हम लोग की एक्चुअली अब मेरी रूटीन, जब से डीएससी का मुझे छुट्टी हो गई है, तो मेरी रूटीन हो गई है कि मैं महफिले नाच और इन चीजों में बहुत ज्यादा जाती हूँ, और वो बिल्कुल पता है कि फजर के बाद खत्म होती है। तो जब मैं ये लेवल नहीं किया होता, तो मैं अपनी मम्मा को स्पेशल कहती थी कि मम्मा मैं फजर के बाद सो रही हूँ, मुझे प्लीज आपने सबसे पहले नहीं उठाना, क्योंकि मेरी नींद पूरी नहीं होती ना पूरी रात का। लेकिन जब ईद समझा किया है, तो सर आप यकीन कीजिए, मैं हालांकि फजर के बाद सोई हूँ, उससे भी आज सुबह से बहुत पहले हूँ और बहुत फ्रेश छुट्टी, और अभी आप मेरी बात से माशाल्लाह, बहुत अच्छी बात है कमल। टाइम कम है, थैंक यू, थैंक यू वेरी मच, अल्लाह हाफिज़। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़। क्योंकि दूसरे कॉलर्स है और वो भी होल्ड पे हैं, मैं बात कर रहा था लेवल थर्ड की बात जो जल्दी जल्दी करके ताकि फिफ्थ पे जाएं। लेवल थर्ड के हमारे पॉजिटिविटी पावर, पॉजिटिव पावर और ये ताकतें बढ़ते हैं और हमारे इर्द गिर्द आते हैं, हमें माहौल के जो बुरे असरात है उससे निजात देते हैं, और हमारे अंदर की जो खुदा ना करदा किसी के भी अंदर अगर कोई ऐसे प्रॉब्लम है उसको क्योर करते हैं। यानी प्रॉब्लम जो नेगेटिविटी का है, किसी के अंदर अगर नेगेटिविटी है वो रिमूव कर देते हैं, ख़त्म कर देते हैं। तो इसलिए नेगेटिविटी जो है वो नेगेटिविटी माहौल में आती है, हमारे गिर्द हमारे बॉडी के अंदर आते हैं, तो जब इन हो जाता है बॉडी के अंदर, उस नेगेटिविटी को हम समझा लेवल थर्ड से रिमूव कर सकते हैं, और बल्कि हमारे पैराटाइमेटर कोई नेगेटिव असरात हम पर कोई असर नहीं कर सकता है, ना घर में ना किसी और चीज़ में। और सबसे बुरी बात जो है वो जो ख्यालात है इंसान की, ये बहुत बुरी चीज़ होती है, वो जीन बूझ से भी, जादू से भी, हर चीज़ से जो नेगेटिव ख्यालात है, यही इंसान को जो शैतानी ख्यालात है ये इंसान को और ज़्यादा ख़राबी की तरफ ले जाता है। मायूसी के ख्यालात, नाउमीदी के ख्यालात, यही चीज़ें जो नेगेटिव जेलेसी वगैरह, ये चीज़ें और इंसान को ख़राब कर देते हैं। तो ये रिमूव हो जाता है बिल्कुल समदा थर्ड के ज़रिए, ये ख़त्म हो जाता है, ये चीज़ें अल्लाह ताला हमें सुकून की ज़िंदगी देता है, हैप्पीनेस सक्सेस एंड हेल्थ इससे बढ़ जाता है, इंतहाई बढ़ते हैं, क्योंकि पॉजिटिविटी पावर जब आ जाता है तो कल्बी सुकून मिलता है, कल्बी सुकून से इंसान बहुत कुछ हासिल कर सकता है। आई कॉल होल्ड पे, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कौन बात कर रहे हैं, कहाँ से? मैं ज़फ़र बोल रहा हूँ, पेशावर से। कौन? ज़फ़र बोल रहा हूँ। ज़फ़र जी, ज़फ़र भाई जी, बताएं क्या कहना चाहते हैं। प्रैक्टिकली ना। हाँ सर, हाँ बिल्कुल। नूर सवाय स्तासो तमिल की ता सिंदा 6 5 6 7 8 हाँ ता जी ता सदा पारे दीजिए। बिल्कुल सही ता बजतासो ता उस इंशाल्लाह ता दे बजतासो ता उस इनफॉरमेशन दर कोमा सही ता। हाँ सर, हाँ डेरा मनना, डेरा मनना, डेरा मेरवानी से, डेरा मेरवानी दाय पाम। आप बता रहे थे, फरमा रहे थे कि एक समदा फिफ्थ और सिक्स मकसद आगे आइट लेवल तक किस तरह के ये काम करते हैं और कैसे काम करते हैं। ठीक है, हम इंशाल्लाह ये भी बताएंगे तमाम चीज़ें, बहुत शुक्रिया। अच्छा, हम बात कर रहे थे कि इस पे कि समदा लेवल थर्ड ये हमारे नेगेटिविटी नेगेटिव फोर्स को ख़त्म करते हैं और नेगेटिविटी हमसे निजात देते हैं, यानी मनफी असरात से जो भी है अल्लाह ताला निजात, और हमारे पॉजिटिव पावर्स बढ़ते हैं, पॉजिटिविटी ताकतें बढ़ते हैं हमारे, हमारे अंदर की जब मुतमईन हो, ताकतवर हो, पावरफुल हो, इरादे हमारे ताकतवर हो, हौसले बुलंद हो, तो अल्लाह ताला हमें बहुत सी चीज़ों से निजात देते हैं और हम ताकतवर बनते हैं, हर चीज़ के मुकाबला करता है। लेवल थर्ड के बहुत से फ़ायदे हैं इस बारे में, और लेवल थर्ड हेल्प करता है लेवल वन और टू के
इसी तरह लेवल आगे जो भी लेवल्स बढ़ते हैं, आगे जो भी लेवल्स हैं समुदाय के, जितने भी लेवल्स हैं, जब आगे हम ऊपर जाते हैं तो वो फ्रीक्वेंसी बढ़ जाते हैं, इंसान की फ्रीक्वेंसी जो है ना बढ़ते जाते हैं। तो तमाम लेवल्स, जितने आगे लेवल्स करते हैं, जितने आगे जाते हैं हम, तो वो लेवल्स का मतलब ये है कि हाई फ्रीक्वेंसी पे हम कनेक्ट हो जाते हैं उस फोर्स के साथ, हमारे अंदर की दुनिया के साथ, तो कायनाती स्लायतों के साथ, इसलिए होते हैं लेवल्स। फोर्थ की बात हो रही है कि फोर्थ लेवल एक बेहतरीन लेवल है। फोर्थ, ये फोर्थ लेवल जो है इसमें डिस्टेंस हीलिंग करते, डिस्टेंस जो हीलिंग होती है वो होती है, यानी फासलाती इलाज होती है, तरीका इलाज है जो कि आप घर बैठे हैं किसी दूर से, आप किसी को कोई पेशेंट है, आप कुछ दम करते हैं, कुछ करते हैं, अल्लाह ताला उनको क्योर करते हैं, और ये है समदा फोर्थ और बेहतरीन लेवल है। समदा फोर्थ में हल्कापन महसूस होते हैं, सुकून महसूस होते हैं, इनसे भी हम कुछ बीमारियों का इलाज करते हैं। लेकिन ये जो समदा लेवल सिक्स है वो बेस्ट है, बेहतरीन है समदा लेवल सिक्स, क्योंकि समदा लेवल सिक्स में जो है ना बहुत आसानी से और पावरफुल तरीका है वो, क्योंकि समदा सिक्स में जो है, आगे बताऊंगा आपको कि समदा सिक्स जो है फोर पार्ट्स है, और फोर पार्ट्स में एक बेहतरीन ताकतें हैं उसमें, जो एचएसपी है और हेल्प ऑफ सुपरनेचुरल पावर आउट ऑफ बॉडी एक्सपीरियंसेस, फास्टर हीलिंग सिस्टम है जो कि दूर से आप एनर्जी भेजते हैं, इस तरह के हैं। तो समदा लेवल वन और फोर टू फोर से आप कुछ बीमारियों का इलाज करते हैं, मगर आगे बढ़ने चाहिए, इंसान को आगे करनी चाहिए, और ये बेहतरीन मौका है हमारे पास, बेहतरीन टाइम है, तो इसलिए हमें आगे बढ़ने चाहिए। तो आते हैं समदा लेवल फिफ्थ पे। समदा लेवल फिफ्थ क्या है? लेवल फिफ्थ जो है ये एनर्जी सेंटर्स जो हमारी बॉडी में है, 14 एनर्जी सेंटर्स है, उसके एक्टिवेशन करते हैं। एक्टिवेशन के बाद पावर इंसान में आती है और अल्लाह उनको एक ऐसी शिफाई ताकत देते हैं जो क्रोनिक डिजीज़, ऐसे डिजीज़ जो दूसरी तरीका है इलाज से क्योर नहीं हुए, अल्लाह ताला उनको शिफा दे देते हैं, ठीक कर देते हैं। और समदा फिफ्थ जो है हमारे तकरीबन बॉडी के अंदर 100 ट्रिलियन एनर्जी सेंटर्स है, 100 खरब एनर्जी सेंटर्स हमारी बॉडी में मौजूद है, यानी लताइफ जिसे कहते हैं, उसमें से सूफियाए किराम के ना पे उन्होंने जो फरमाए हैं कि हमारे वजूद में 5 लताइफ है, योगा में कहते हैं 7 लताइफ है, और झील साइंसिस में कहते हैं 14 लताइफ कहते हैं कि हमारे बॉडी में मौजूद है। वो लताइफ उस एनर्जी की कुछ ज़खायर होते हैं, उसको लतीफ़ एनर्जी कहते हैं, लतीफ़ पावर कहते हैं, लतीफ़ ताकत कहते हैं, लतीफ़ कुवत कहते हैं, जो कि एनर्जी की सूरत में है, रेज़ की सूरत में है, जो रेज़ होते हैं ना इस तरह के, जिस तरह गामा रेज़ हैं, अल्फा रेज़ है, बीटा रेज़ है, थीटा रेज़ हैं, और इस तरह के रेज़ होते हैं उनके, ये इंसान के अंदर मौजूद है, अल्लाह ताला ने उनको दी है, और एक बहुत बड़ी निज़ाम है ये, जो इंसान सिर्फ अभी जो हम एजी मशीन के ज़रिए देखते हैं तो इंसान से 12.5 मीटर पावर निकलते हैं, और पावर अंदर से क्रिएट होती है, बाहर आते हैं। तो इंसान एक बहुत बड़ी 12.5 मीटर बॉडी है, ये पावर है, ताकत है। इंसान सिर्फ जो हम देखते हैं कि शायद ये उसके फिज़िकल बॉडी को हम अपने आप के देखते हैं या किसी के देखते हैं, इसी के अलावा एक बहुत बड़ी फोर्स इंसान के अंदर मौजूद है, जिसे एनर्जी बॉडी कहते हैं, जिसे एथरिक बॉडी कहते हैं, जिसे मसाली जिस्म कहते हैं, जिसे ऑरा कहते हैं, जिसे दूसरी बॉडी कहते हैं। ये बॉडी हमारी दुनिया को कवर करते हैं, इस बॉडी को वो दुनिया, इस दुनिया को कंट्रोल करता है, जो फिज़िकल दुनिया है, जो यानी जो मादी दुनिया है वो कंट्रोल करता है आपके एनर्जी की दुनिया। तो
تو اس لئے اللہ تعالیٰ نے کوئی نہ کوئی وسائل پیدا کیے, اللہ نے کچھ وسائل کریٹ کیے ہمارے اندر, تو اس پہ ہوتے ہیں.